ए लाला जी 5 कप की नीचे आए। लाला जी, ए लाला जी 5 कप ने आए। क्या क्या 4 कप देने थे फिर जाना भी दोबारा। क्या हालात है? किस तरह की इस तरह की इस तरह कदम पट्टू ना मैं इस तरह था और यहीं आया नसी ऑटो नसी गया। अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करना सारे पे नंबर आप जो ठीक ठाक हो सो खैरियत हो सो अल्लाह पाक ने हिफ्ज़ो मान कियो सो। आज नहीं मज़ेदार जी वीडियो ना करने आगाज। आज ऐसा जा रहा एक ऊंची पहाड़ी पर और उसे दसने चल रहे हैं कि आज सुबह बारिश हुई है, बारिश रुकी है और काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई है, बारिश रुकी है। उसे पता कि बारिश ही बाद मौसम और क्लास होना है बिल्कुल। आज यकीन मनो कि इतना साफ मौसम आ और इतना ज़बरदस्त मौसम आ, खुशगवार मौसम आ। अस जे एक पहाड़ी पर उत्थे जुलता अस इंशाल्लाह चाह बनासा। पहले एक जंगल ऐसी जंगल चु गुजरसा, फिर अगे एक पहाड़ी ऐसी उत्थे अस चलसा और उस पहाड़ी पर जरा व्यू होसी ना यकीन मनो और क्लास व्यू होसी। और अगे चलते इंशाल्लाह तुसें व्यू भी चेक करासा और अस नाल सारा सामान मौजूद आ जरा चाह विच इस्तेमाल होसी। और नकीब भाई बिस्कुट रनसुन बिस्कुट भी पार अस जोड़सा उस पहाड़ी पर और उत्थे जुलता चाह नाल बिस्कुट भी खासा और इंशाल्लाह मज़े ने वीडियो होसी और मज़ीद मीठियाँ मीठियाँ खटियाँ खटियाँ गल्लां भी होनियां रह सुन। हुण अस चलने बगैर वक्त की ज़ाय किते बैठ रहे हैं अपना कश्मीर लारी पर और चलने आसन जी पार। नकीब भाई आई गए बिस्कुट गिनते बिस्कुट दे दे करे बिस्कुट दे दे डब्बा था सही हो सुननी ठीक होनी चाहिए। चलो चलो ककवा बिस्कुट ककवा अकवा अकवा चलो जी एक अकवा तो दूसरा सुपर है। चलो चलने हैं अस जाइए जी बिल्कुल अस करीब पहुँचे हुए हैं उस साइड तक उस पीछे पहाड़ियाँ अंदाजा तो तुसें उइयै उसी के व्यू ना की भाई के गेट की ऊपर पहुँची गए सिलेंडर की नहीं थे आज तक ने उसके मौसम और हवा भी चली रही है ठंडी ठंडी माशाल्लाह जी ज़बरदस्त। पहुँचे हैं जी अस उस पहाड़ी पर जिसने तुझे जिक्र किया सा तकने सो के बिल्कुल काफ़ी ऊंची पहाड़ी है और इस जगह से यकीन मनो बड़ा ज़बरदस्त व्यू आ और इस वजह से इतने आए हैं तो यकीन मनो ठंडी ठंडी हवा चली रही है दिल के सुकून देने लिए इतने हवा ही है। और तकने सो इस साइड पहाड़ियाँ हैं ना व्यू भी माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त व्यू आ। अस समान नाल कि नहीं है इतने दसी इस साइड पानी इंदा और इस साइड देश की सिरा पोहा पूना इस साइड बिस्कुट है और इस साइड है क्या इसकी शक्कर का पत्ती वे रही है जरा कुछ सामान चाह पीना आया और उन्हें अस चाह बना इस साइड सिलेंडर भी अस कि नहीं आया हूँ अस इतना बनाने चाह नकीब भाई इतने आई चुके हैं सफियान भाई जो नीचे वो इसने सुन और भी एक दो बंदे सुन वो शामिल कर सा तीला इसी जना क्योंकि इतने काफ़ी ज़्यादा हवा ही है जिसमें जैसी फिर आग फटोफट सी जानी है। तीले बजी गया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इंशाअल्लाह 19 ना यकीन मनो आग तो बाली है लेकिन बड़ी मुश्किल सी बात है क्योंकि हवा बहुत ज़्यादा तेज़ सी तकने उस हवा चली रही है जी भाई पानी बस कितने कप 4 कप बनाने पे सुन 4 नहीं बल्कि 5 कप नाइट होना कि पता नहीं होना कि और कोई बंदा आ जाए फिर क्या हालत है 5 कप बनाने बस बड़ो ज़्यादा हो गया दूध गया ना वो असला छापर गया दे। लाला जी 4 कप के नीचे 2 चादर 1 प्लेट ठीक है जल्दी सो। लाला कुधर गए लालार से लालार दसने आसन लालार ओ जाने भी लालार लाला जी जल्दी कर सो जल्दी ऐसा है कि नीचो 4 कप बल्कि 5 कप होने से 4 की नहीं है। लाले ने दोबारा आला मारना बेसी ए लाला जी 5 कप की नीचे आए लाला जी 5 कप ने आए
क्या क्या 4 कप बंदे ने ते फिर जाना भी दोबारा क्या हैला दे इस जी तू हैला मारी दिया कि 5 कप ने आए और प्लेट आई है क्योंकि बिस्किट उसने भी पास और चादर आई हैं क्योंकि उठा पर पैसा की भाई चाह कुछ तक पहुंची अद्धा तक अद कितना होना चाहना मैं क्या पता हूं आज दूध को नहीं भैया जी तुम इंतजार करना भी ऐसा हमारे इंतजार करने से ठीक है हमारे को पूछी दे भैया ठीक है सफियान भाई तुम उधर गए हो काले की तरह बच्चे पढ़ने से फोटो देखो नहीं अब बड़े तेज होने जी को ताले पुराने कौन लग रहा है अच्छा सा तुझे हमारे तेज हो ना थे तेज फिर क्यों नहीं लग रहा है अच्छा सा ना हमारे मैं इस तरह इन्हें गड़ी इंदा हमारे बात तकना किस तरह की था इस तरह की था इस तरह कदम पट्टू ना मैं इस तरह करता था और यहीं आया नसी ऑटो नसी गया एक फिर बहुत तेज निकलता तू से ज्यादा तेज निकलता अब थैला पुराने तू सब बिस्कुट खाने रही हो मिला ना बिस्कुट नहीं दिया लगता है नहीं ओहो चाह करने पे जी चाह के मीठा ठीक है को नहीं थोड़ा जा काटा चलो थोड़ा और भाई शक्कर होती सीधे शक्कर आंदी भी ना लिम्बाई क्या करने पियो बिस्कुट है खोली रही हमने है कि भाई ने लेसन प्लेट क्या है दो ही हैं जी दो ही जुड़ी हुई है प्लेटें बने बिस्कुट पहला बिस्कुट इसने क्या नया इसना ना मैरी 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 बड़ी मेरी बिस्कुट डालने इसे इसा नाल दो प्लेटें फुल गए सुन रहे हैं और कि नहीं ऐसा जो फुल हुई हैं प्लेटा जी जो फिर के नहीं है तो ये कौन चलो इसे एक रे सेट करने हैं इधर को रखने हैं ऊपर के ख्याल चलो तकने एक बिस्कुट है जी गोला गाला तो नहीं गेम है गेम गेम एग बिस्कुट एक नया बिस्कुट एक बिस्कुट नॉन होता ही इसकी दो ही पे हुए थे चलो वैसे बड़ा मजे नहीं बिस्कुट आदि एक रहा है सुपर सुपर मशहूर बिस्कुट बिल्कुल मशहूर बिस्कुट सुपर और तकने सो हूँ रखने चाहे थे तो फिर खाने आ तो फिर पीने भी आ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुफियान भाई परसों सुफियान भाई परसों ये कितने लगी दो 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 ही त्रिया चौथा पंजा पांच पूरे की भाई परसों जी रखो तकने सो जी अल्हम्दुलिल्लाह असनी चाह तैयार हुई है नाल अस बिस्कुट वगैरह रेडी कीते प्लेटें भाई ते फुल तैयार है और उन्हें अस भी खासा बिस्कुट भी और चाह नाल पीसा भी और तुम दसिया भी सा कि इस जगह अच्छी चाह पीने ने फिर अपना ही मज़ा लेकिन तकना है कि चाह कैसी बनती है बेसा मैं नकीब भाई ये सुफियान भाई ये और उस साइड असर चाचा है और लाला असद साहब है लाला असद साहब नीचे गए हुए अस उन्होंने वेट करी रहे ओले चुन फिर बैठने फिर चाह पीने तो चाह पीते फिर तुम दसा कि चाह कैसी बनती है क्योंकि ये चाह दूसरे बंदे मिली तो बनाई है और फिर तकने कि चाह कैसी है फिर उसकी बात तुम दसा जी लाले साहब ने अस इंतज़ार करने से लाला साहब कुधर गए थे तो काफ़ी टाइम ही इंतज़ार करने अस्सलाम वालेकुम कुधर गए थे बस चलो आई जाओ जी तुमने इंतज़ार करने से काफ़ी टाइम ही गया चाह ठंडी हुई सी बैठो जी सफियान भाई भी जो तुम बैठो जी लाला जी नकीब भाई बैठो तुम बैठो हूँ जी अस इतने चादर रखिए तो इतने बैठे हैं लाला भी आई गए चाचा अरे नकीब भाई ये सफियान भाई इस टाइम
कैमरा मैन ने फ्रेश अंजाम दिए दे। माशाल्लाह जी ज़बरदस्त चाप बनाई ने और बिस्किट भी है, उन बिस्किट नाल लाई तो खाने हैं। और उम्मीद करने हैं कि और सो वीडियो तक की तुसें वीडियो जरूर पसंद आई सी। इस जगह जी तितर काफ़ी टाइम ही गया इतना बोलना तुसें दसने बोला फिर तुसें दसने आवाज़ है तुसें आई है तितर काफ़ी टाइम ही गया बोलना सा मैं है कि चलो तुसें दसने आवाज़ है सुने हूँ। एक ही साइड बोलना है, एक ही साइड बोलना। हूँ जी तुसें आवाज़ सुनवाने जोरी नहीं, जी कली होनी है उसकी आखने बांसरी और जी दो होनी है उसकी आखने जोरी। चार चार बजाने उन्हें ऐसा है कि चलो बजाओ वीडियो रिकॉर्ड करने नाल असा ही सुनने नाल भैन भरा की भी सुनवाने। और से पता कि इस जगह असा अच्छा तो बांसरी ना सुनिए मज़ा नहीं साशना असा है कि चलो ये भी शामिल करने और उन्हें सो सुनो